श्रीधर महाराज की कीर्तन हो गया Oh,
Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna.
राम राज नंदन की जय जय Jai Sri Ram. Secondly, I also pay my onimitandavats pranam to the lotus feet of Om Vishnupada Sutra Sutra Sisi Bhaktivedanta Vanmaharaj, and also to the divine lotus feet of my Siksha Gurudev who is present here, Om Vishnupada Sutra Sutra Sisi Bhaktivedanta Sridhar Maharaj. And by the mercy of my Param Gurudev, we are here sitting here in this congregation. And that's why I'm paying also my unlimited endeavors to Nichalila Paramahamsa Prigacharya Sutra Sata Sishima Bhaktivedanta Narayana Goswami, to all the Gurus in our Rupa Rupanaya, to all the Vaishnavas, Vaishnavis, and to all the respected guests, my endeavors tonight. So, this December month is a very merciful month where we are continue our sadhu-sanga, actually the third week now. Krishna is very merciful to arrange this kind of gathering where the Vaishnavas are coming to bless us and to give us strength in this path of bhakti. It is said that this bhakti is anya bhilasita sunyam jnani karmaryanam vritam Krishna anusilanam bhakti rupama. It is an uninterrupted flow of service to give only pleasure to Krishna, uninterrupted. So actually when the sadhus are coming and we have in program, we have to have actually program every day, uninterrupted. Yes. You see, that is real
every day we have to listen to from the sadhus from Srimad Bhagavatam. That is uninterrupted action. So that's why the Lord is arranging these things. Although we have a very busy life, still I'm very happy to see you all in the third week, coming every night, every day, although all the occupation. It is said, dharma sunastitam pumsam, vikshaksena katasuyaha. Not by atiratim shrama eva kevalam. It is said, all the occupation what we do, everything, we are maintaining our family, we are doing hard work to satisfy all the desires what we have. We are doing seva. We are trying to come in this congregation and do, give us energy what we have, what we have received from the Lord. And through the seva we are trying to give Him something back for His preaching. But all these activities, it is said in the Srimad Bhagavatam, although we are maybe very doing very lots of seva, but if this seva is not bringing us to get taste of hari-katha, then it is said, shrama yuhi kevalam, then everything is wasted. All our energy is wasted. Because the pearl, the fruit of all our endeavors is to get taste of hari-katha. Why? The gopis are telling this actually. The gopis who are the parambhakt of every, they are situated in a really high atmosphere, in a realm. And they are saying, how important hari-katha is. Can you imagine? Tavakatam ritam tapta jivanam kavibhiraiditam kaumasupam swaranam mangalam srimatatatam bhumikritantime bhurila jana. They are saying that this hari-katha, this narration of you, my Lord, is very suitable and very relishable for those who are totally in this separation of you. But not only that, kalma sapaham, the one who is suffering in this material world because of all their desires, because of all their expectations, what is not actually coming true. All these suffering souls, it is really the purification of them. Sometimes we come in this gathering and we are trying to get gyan. Oh, what will the person who is giving lecture give me today? Because I'm now in so many years, I'm hearing hari-katha and I want to hear something new. Or I want to learn something more and more and more. But actually, that is not the way to come to hari-katha. That is not the real mood to enter hari-katha. Because then we are gyanis. We only want to entertain our intelligence, our buddhi. It is said that actually, kalma sapaham, that why we are sitting here together? For only one reason actually. Because it is said that bhakya vihina aparad lakshya chittastakami ditaranga madhye, that we have committed so many aparads in our life. So many taranga madhye. It is said that we are fallen in this deep ocean of faults. Although we are coming on this path of bhakti, still our anattas is there that we are making offenses to everyone. This habit we cannot take away. It is there. Especially when we are on this path of bhakti several years, then we feel like seniors and we think that we know everything and we know everything better. And we start to criticize everyone. The ones who are actually helping us, giving us our hand, it is not good enough. Mahaprabhu is reaching to us through the several sinful bhaktas, Vaishnavas. And we have got so many things, but when we got it, we are disrespecting. Aparada lakshan, they say. Aparada lakshan. Taranga madhya. We are in a deep ocean of faults.
That's why we are sitting here. For what? Kama sarpaham, to purify yourself. Not to get this knowledge. By only sitting and listening to Vaishnavas, who are helping us on this path of bhakti, with a humble mood, not with a challenging mood, with a humble mood, then the mercy will come. And what will the mercy do? Purify yourself, because we are totally with full of anarthas. How will this anartha go away? How? Only by hearing hari-katha sadhu-sanga. But actually, if you go deeper, it is not only hearing. It is more than that. It is adopting the quality of Vaishnava. Following the instruction of the Vaishnavas. Implementing that in our daily life. Trying to see what is the mood of a Vaishnava. What are the Vaishnava etiquettes? What are the dealings with the Vaishnava? Try to implement that in our life. Without that, we can have civil relationship. We think that we are very close to Vaishnavas. But actually, we are not getting the mercy. The Vaishnavas are very crooked also. Like Krishna is crooked. They can be very friendly towards us. But the mercy, friendly means that we don't. The definition of friendly is not getting mercy. Getting mercy is getting slapped from the Vaishnava. Getting correction. When a Vaishnava is correcting us, then we're getting the mercy. Otherwise, we are getting cheated. That is the lecture of Sridhar Govinda Maharaj. I was listening to him. He was emphasizing this. You think, Baba, you're getting mercy, but no. When you get the stick, when you get the correction, and it is not when you get the correction, you can get the stick, and you think, oh, I got mercy. But no, how you deal with that correction? In which way you receive that correction? In which way you correct yourself with that correction? That is when the mercy is flowing. Otherwise, Mahakripa, kona karma bhakti nahi, Krishna bhakti dura rahu samsara nahi shaya. Without this mercy, we cannot get bhakti, Krishna bhakti dura rahi. It is Krishna bhakti, what to speak of Krishna bhakti? We cannot deliver ourselves from this samsara. What to speak of Krishna bhakti is far away. You see, why I'm telling this? Because when we come in this path of bhakti, we have to be very conscious. Krishna conscious means that we have to be conscious of ourself and what my mind is feeding me, my disturbed mind is feeding me, and what kind of thoughts I have to have idle. We have to be conscious of this. And every disturbed mind, everything what we are, your mind is thinking, and we're thinking we are doing that, but the mind is disturbed, very disturbed. Mana Krishna. We have to correct it and be purified, and think about the good things. One day, one bhakta was coming and complained by Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada. We were just celebrating his disappearance day. And one bhakta was coming to him. And he was complaining about a lot of bhakta. Oh, that this bhakta is not good, he's not doing, he's not managing. He was complaining about the management. He's doing everything wrong, he's not qualified, he's dead, he's bogus. Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada looked at him. He said, I have listened to you, Harikata, today. You have spoken so much things today. Although maybe in your mind he is bad, but doesn't have one good quality? Didn't you see maybe one good quality what you can talk to me? And he was thinking. He said, oh yes, he can do very nice kirtan. So then he thought, why you not spoke about that? We have got lots of faults. But try to see where the bhaktas are and why, how much the endeavor they are doing. For what? For Mahaprabhu's mission. Mahaprabhu's mission. You see, the acharyas are teaching us, but how much we are adopting, how much we are understanding, how much we are thinking that we are making progress or making not progress. That's why they are saying this, sadhana bhakti,
It's very careful. We have to sadhan. We have to be very careful to come on this path. Not make mistakes. Otherwise, everything will be spoiled. We think we are chanting, we are thinking that we are coming, but actually this bhakti in our heart is not growing. That's the problem. And then suddenly it will become dry. This taste will go away. It's very easy to lose the taste, but it is very difficult to grab this taste and relish this. That's why we have to be very careful how we are dealing with each other, in which way. Otherwise, we are actually cheating ourselves. We are cheating ourselves. Not Gurudev, but ourselves. That's why I'm very happy that this what I spoke, I didn't spoke to someone, but I spoke to myself also. Because I'm realizing that how much steps we have to go further. If you listen the Acharya Leelas of Mahabhagavas, how they were dealing, which quality they had, and we are reflecting that in ourselves, then we have to see how much faults I have, how much work I have to do with myself. That's why this say it's the part of self-realization. I'm always telling this, it is a realization of ourselves, not someone else, but ourselves. We have to concentrate on ourselves, but not become egoistic, but try to know where is my fault and how I can correct myself. The Vaishnavas are teaching this. That's why we are doing sadhu-sanga. And I'm hoping that the Vaishnavas are coming more often, like Krishna is arranging this in Holland. And somehow or another, this mercy is flowing here in Holland. But the trick is to get this mercy seriously, in the correct way, just like I told you that. We have to be very conscious. Otherwise this mercy is flowing, but everything is going side beside us. Everything is flowing, but it's not coming in our heart. That's why try to be conscious, try to be careful, and try to make serious progress as it is be given, as it be taught by the acharyas. One chakra patro bhishya. Kripas in the Om Agyanatim Randhasya Jnananjana Salakya Chaksur Unmilitam Jena Tasmai Sri Gurave Namaha Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Yaistadale Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Nama Vancha Kalpatarvasya Kripa Sindhu Vaivacha Patitanang Pavanibho Vaisnave Bhunamo Namam Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gauru Bhakta Vrinda Bala Hari Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama, Hari Rama, Rama Rama, Rama Rama, Bala Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. Jaldi to mala. Bala Hari Krishna, Hari Krishna. Krishna Krishna Hare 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 Sarvratha, Mari Guru Pad Padma, Nitalila, Pravishnam Vishnu Padeshto, Darisata Sri, Sri Sri Madhu Bhakti Sri Rup, Siddhanti Goswami Maharaj Gicharna Kamalame,
अनंत कोटि साष्टांग दंडवत प्रणाम करता हूँ। तत्पश्चात मेरे शिक्षा गुरु पाद पद्मा नितलीला प्रविष्णु विष्णु पाद अष्टोदर सदय श्री श्री श्रीमद भक्ति वेदांत श्रीला नारायण गोस्वामी महाराज जी के चरण सरोज में श्रद्धा पुष्पांजलि अर्पण करता हूँ। उपस्थित वैष्णव वैष्णवी सभी के चरणों में तथा युग में प्रणाम करता हूँ। हरे कृष्ण। टुडे वी डोंट हैव द ट्रांसलेटर अनफॉर्चुनेटली, सो फॉर द पर्सन हु कैनॉट अंडरस्टैंड, फॉर द मेंस दी हेलमा केन हिंदी कैन अंडरस्टैंड, दी राद कान उम ला आखिर तक गान आर वो मशीन नहीं एंड देन बस वो नहीं आया, दूसरा गाड़ी में है। अच्छा ठीक है, सो द पर्सन हु कैनॉट अंडरस्टैंड इंग्लिश कैन go behind, sit behind, and there will be a translator, and the person who can understand Hindi, they can come in front. Please, sorry for the inconvenience. Do three four jokes that are not understood. Jo bole, Hare Krishna. Hare Krishna. तुम कहाँ जा रहे बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। इतना ही गौर ग्रीमान दे हरी हरी बोल हरे कृष्ण। सब बैठ गए हैं सब। बोले श्री गुरुदेव की जय। हरे कृष्ण। आज हम लोगों का बहुत बहुत अच्छा दिन है। श्री नीलांबरी और मैया का नाम जगत मोहिनी दीदी और श्री नीलांबरी दीदी अपना घर में आज भक्त लोगों को बुलाए और घर में आज हरी चर्चा और हरी कीर्तन हो रही। अभी विजय ब्रह्म जी बोल रहे थे ना, जब तक भगवान की कथा में किसकी रुचि नहीं हो और सबके सब जीरो हो जाता है। इसलिए भागवत में बताए न जत्र वैकुंठ कथा सुधा पगा, कर जहाँ पर भगवान की कथा रूपी अमृत की नदी नहीं बहती है। बोले न जत्र मखा महोत्सव, जहाँ पर राधाष्टमी नहीं, जहाँ पर जन्माष्टमी नहीं, जहाँ पर गिरिराज पूजा नहीं, जहाँ पर हरि कीर्तन नहीं, जहाँ पर हरि कथा नहीं, कहते सुरेश लोकोपि नब्बई सभ्यता, कहते वो देवलोक क्यों नहीं हो, कहते वो ब्रह्मलोक क्यों नहीं हो, हम वहाँ जाना नहीं चाहते हैं जहाँ पर भगवान की कथा कीर्तन भजन जहाँ पर नहीं। इसलिए जिस समय भगवान राम ये मर्त्य जगत को छोड़ करके अपना वैकुंठ में जाना चाह रहे थे, देखो सारे अयोध्या वासी बैठे हैं वैकुंठ जाने के लिए, लेकिन देखा वहां पर केवल एक व्यक्ति वहां पर नहीं। बोले कौन? बोले श्री हनुमत लाल जी, श्री हनुमान जी नहीं वहां पर। हनुमान जी के लिए कहते हैं ना, दुनिया चले ना श्री राम के बिना, राम जी चले ना हनुमान के बिना, दुनिया चले ना श्री राम के बिना, राम जी चले ना हनुमान के बिना, भक्ति मिले ना हनुमान के बिना, मुक्ति मिले ना श्री राम के बिना, दुनिया चले ना राम के बिना, राम जी चले ना हनुमान के बिना। इसलिए राम के बगैर हनुमान नहीं चलते, हनुमान के बगैर राम नहीं चलते हैं। लेकिन आज देखा सारी अयोध्या वासी वैकुंठ जाने के लिए तैयारी,
लेकिन वहां पर श्री हनुमान जी गए। भगवान राम ने देखा भाई हनुमान जी कहाँ है जो मेरे को छोड़कर एक सेकंड में नहीं रहता है। उन्होंने हनुमान जी को ढूंढे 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 देखा एक घर की एक कोने में बैठे हुए बैठ करके हनुमान जी रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम जय रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम। हनुमान जी प्रभु का नाम जप कर रहे थे। भगवान राम ने पूछा हनुमान जी पूरा अयोध्या तैयारी जाने के लिए बैकुंठ तो तू यहाँ पर छुप करके कोने में बैठे हुए हो अयोध्या तो बैकुंठ नहीं जाओगे। देखो हनुमान जी क्या कहते हैं बोले प्रभु वहां क्या तुम्हारी कथा मिलेगी कहते बैकुंठ में क्या तुम्हारी कथा मिलेगी वहां पर क्या तुम्हारी जन्म उत्सव वहां पर कीर्तन मिलेगी। भगवान राम ने कहा भैया जब मैं स्वयं वहां पर हूँ पर ये कथा की क्या जरूरत है मैं प्रभु वहां पर हूं ना मैं तो ये कथा की क्या जरूरत है। देखो हनुमान जी क्या कहते हैं बोले प्रभु जहां पर आप हो सकता है वहां पर आप कथा नहीं लेकिन जहां पर आपकी कथा है वहां पर 100% आप वहीं पर ही विराजते हो जहां पर तुम्हारी कथा। इसलिए प्रभु मैं ऐसे बैकुंठ जाना नहीं चाहता हूं जहां पर तुम्हारी कथा नहीं। बोले हनुमान जी फिर तू कब आओगे बैकुंठ कब आओगे बैकुंठ में। बोले प्रभु जब तक इस दुनिया में तुम्हारी कथा चलती रहेगी तुम्हारी कीर्तन कथा चलती रहेगी तब तक तो ये दुनिया में रहूंगा लेकिन जब मैं देखूंगा तेरी कथा नहीं यहाँ पर तेरी कीर्तन नहीं उत्सव नहीं एक सेकंड के लिए भी ये मरते जगत में मैं नहीं रहूंगा उसी समय में बैकुंठ में चलाऊंगा। इसलिए भागवत में कहता है नजत्र बैकुंठ कथा सुधा पगा जहां पर बैकुंठ की भगवान की कथा नहीं भक्तों का चरित्र नहीं जहां पर तुम्हारी जन्म उत्सव नहीं सुरेश लोक नब्बई सत्रताम वो स्वर्ग लोक क्यों नहीं हो हम वहां पर जाना नहीं चाहता। इसलिए आज समझो हम सबके ऊपर में भगवान की विशेष कृपा है जिसको शंकर जी कहते हैं अति हरि कृपा जा पर होई पाव देही या संगत सोई पार्वती। तभी जीवन में ये सत्संग मिलती है जब भगवान की डायरेक्ट किसको पर कृपा हो जाए। उनको दो तरह की कृपा है एक डायरेक्ट और एक इनडायरेक्ट लेकिन जिसको ऊपर में भगवान की डायरेक्ट कृपा होती है तभी जीवन में ये भगवान की कथा और भगवत भक्तों के चरित्र और सत्संग तभी मिलता है। एक दिन नारद जी बैकुंठ गए बोले प्रभु हर शास्त्र कहता है बिनो सत्संग विवेक न होई राम कृपा बिनो सुलभ ना सोई बिनु सत्संग विवेक न होई। प्रभु हर शास्त्र कहता है जब तक जीवन में राम की कृपा नहीं हो तब तक साधु संग नहीं मिलता है और जब तक जीवन में सत्संग नहीं मिलता है तब तक जीव को ज्ञान की प्राप्ति नहीं होता है। हर शास्त्र कहता है साधु संग सर्व शास्त्र के हर शास्त्र कहता है साधु संग करो। इसलिए कबीर जी कहते हैं बोले संतन के संग लागिरे तेरी अच्छी बनेगी तेरी बिगड़ी बनेगी अच्छी बनेगी तेरी बिगड़ी बनेगी ओए तेरो नारद जी बोले हर शास्त्र में कहता है प्रभु सत्संग करो सत्संग करो सत्संग करो। बोले सत्संग का क्या फल प्रभु जी। भगवान ने कहा नारद अगर ये सत्संग की महिमा समझना चाहता हूं जाओ
अम्ब जंगल में चले जा, देखना वहां पर एक गिरगिटी है। गिरगिटी को क्या बोलते हैं तुम्हारी भाषा में, समझ रहे हो? प्रेम प्रेम भाई इसलिए वहां पर जाओ, एक गिरगिट तुम्हें मिलेगा, वो गिरगिट तुम्हें बताएगा ये सत्संग की क्या महिमा है। नारद जी वहां पर पहुंचे, देखा सचमुच से गिरगिट है। नारद जी ने पूछा, भगवान आपको पास में भेजे हैं ये सत्संग की महिमा को समझने के लिए, अब थोड़ा बताओ। आप देखना जो गिरगिट ना ऐसे से हिलाता है, अब देखना सर पे ऐसे से हिलाता है। उसने एक बार पूछा, बोले भैया बताओ सत्संग की क्या महिमा, ऐसे पूछा। बोले बताओ ना ठाकुर जी तेरे पास में भेजा, ऐसे ऐसे पूछा। बोले बता क्यों नहीं हो, सिर क्या हिला रहे हो? और बोलते बोलते ना वो गिरगिट शरीर छोड़ दिया, वहीं पर मर गया। बोले भैया ये क्या हो गया, मेरे से एक प्राणी की हत्या हो गई यहाँ पर। वहां से भगा, फिर प्रभु के पास में आया। बोले प्रभु जी आपने कहाँ भेज दिया, मैं तीन बार पूछा तो वहीं पर प्राण छोड़ कर को, हाँ वहीं पर प्राण छोड़ दिया। बोले प्रभु जी आप बताओ ना सत्संग की क्या महिमा। बोले देखो जंगली के अमुक स्थान पर चली जाओ, देखना वहां पर एक तोता है, एक पैरट मिल गया, वो बताएगा। तब नारद जी वहां पर गए, देखा सचमुच से एक तोता बैठा हुआ। बोले ठाकुर जी आपको पास में भेजे सत्संग की महिमा को जानने के लिए, आप थोड़ा सत्संग की महिमा बताओ। एक बार दो बार तीन बार पूछा, देखा तोता भी मर गई गिर गया। बोले भैया ये क्या हो रही, मेरे से भगवान दो तो प्राणी को मरवा लिए मेरे से, हैं? फिर वापस आए। बोले प्रभु बताओ ना सत्संग की महिमा क्या है। बोले अमुक स्थान पर जाओ, एक गैया ने बछड़ा जन्म दिया, वो बछड़ा तुम्हें सत्संग की महिमा बताएगा। सचमुच से देखा गैया ने एक नया एकदम बछड़े जन्म दिया। नारद जी जब बछड़े को तीन बार पूछा ना, वो बछड़ा भी प्राण त्याग देते। बोले हे भगवान ये क्या हो रहा है, भगवान मेरे से तीन तीन प्राणियों को मेरे को द्वारा मरवा दिया तीन तीन प्राणियों को। फिर उन्होंने वापस आए, बोले प्रभु आप क्या करवा रहे हो, मैं जहां जाकर के पूछता हूँ वही शरीर छोड़ देता है, मेरे से आप तीन तीन प्राणी को मरवा दिया, आप प्रभु जी बताओ ना सत्संग की क्या महिमा। बोले एक काम करो अंतिम बार जा, अमुक देश में जो राजा है, राजा का एक बेटा ने जन्म दिया, वो बेटा तुम्हें सत्संग की महिमा बताया। वो तो डरते गए क्योंकि तीन तीन प्राणी मर चुके हैं, अगर ये मर गया ना फिर तो सीधा राजा जेल में बंद कर देगा। वहां डरते गया और वहां पर पूछा, भगवान ने आपको पास में भेजे सत्संग की महिमा बताओ। बोलते वो जो छोटा बच्चा जन्म लिया था वो तो रोना शुरू कर दिया। तो भैया हो गया काम, हो गया ये काम हो गया, निशा मर गया, हाँ ये रोना शुरू। राम नार तो वहां से भगे, जब भगे इतने में राजा ने देखा, क्योंकि ये बच्चा जन्म से ही गूंगा था। देखना जब कोई बच्चा जन्म होता ही रोता नहीं, इसका मतलब बच्चा गूंगा बनेगा। इसलिए अब देखना बच्चा जन्म लेने के बाद जब रोता है ना तो मार मार करके रुलाते हैं, अगर बच्चा नहीं रोता है ना पूरा परिवार रोता है, क्योंकि फिर गूंगा बनता है। वो बच्चा जन्म से ही गूंगा था, लेकिन केवल जब वो नारद जी वहां पर गए और नारद जी का दर्शन होते ही उसका गूंगापन खत्म हो गया और वो बच्चा रो पड़ा। तो राजा ने देखा, भैया बच्चा तो जन्म से ही गूंगा था, लेकिन इसका मुंह किसने खोला उसको देखो। बोले कोई एक साधु बाबा आए थे, उनको दर्शन मात्र से ही मुंह खोला। बोले भैया उनको स्वागत करके ले आ। अब नारद तो भाग रहे थे और उनको पीछे भागे, बोले बाबा रुको। वो समझ गया मेरा हो गया, जेल में बंद करके अभी तो बच्चा मुंह नहीं खोल, हाँ रोना शुरू कर दिया, लगता है इनका राम नाम सत्य हो गया, राजा अभी जेल में बंद कर देंगे। इतने में श्री नारद जी आए, जब आए राजा उनको बैठा कर चरणों की पूजा की। बोले बाबा मेरा बच्चा जन्म से ही बड़े कष्ट से मेरा जब बेटा जन्म हुआ, लेकिन जन्म से ही रोया था, मतलब गूंगा था, लेकिन आपको दर्शन मात्र से इसका मुंह खुल गया, मतलब आपका दर्शन करते ही उसका मुंह खुल गया है, इसलिए उनके चरण की पूजा की। तो उन्होंने बच्चे को पूछा, क्यों बच्चा बताओ, ठाकुर जी बताए सत्संग की महिमा। बोलो
बोले अभी तक समझ नहीं, बोले नहीं, बोले बाबा मैं पहले जन्म में वो ग्रीट था, लेकिन संतों का दर्शन से ही शास्त्र में बताया पुंस अखनो सभी तुरजथा, जैसे सूरज उदय होने पर अपनी आप सारे अंधकार दूर हो जाता है, बोले संतो दर्शन मात्र से ही। इसलिए श्री नरोत्तम दास ठाकुर क्या कहते हैं, बोले गंगारा पर सहले पश्चाते पावना दर्शनी पवित्र कर ऐ तो मार्गो हरि थानिया पर दे सारे हरि नाम तो मास्थानिया पर कहते हैं गंगा को स्पर्श करने से तभी कोई पवित्र होते हैं, लेकिन वैष्णव का इतने महिमा, साधु संघ की इतने महिमा, कहते केवल वैष्णव दर्शन मात्र से ही जीव का कल्याण हो जाता है, सारे अंधकार अपने आप हट जाती थी। इसलिए श्री भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज कहा करते थे, अगर कोई शुद्ध भक्त है हरि कथा नहीं बोल रहे केवल बैठे हुए हैं, आप केवल उनको पास में जाकर बैठ जाओ, उनकी शरीर से जो दिव्य प्रकाश है, कृष्ण भक्ति की जो कण उनके शरीर से निकलता है, केवल शुद्ध वैष्णव का पास में केवल बैठो ना, बैठने पर अपने आप हृदय को शांति मिलती है। क्यों? उनका दिव्य शक्ति भजन की जो प्रताप है, वो प्रताप की जो दिव्य जो शक्ति विचुरित होता है, हैं? वो विचुरित होता है। वैष्णव लोग जब हाथ उठा कर जब नृत्य करते हैं, बोले स्वर्ग का देवता को कल्याण होता है, उनकी जो प्रेम भरी जो दृष्टि, क्योंकि प्रेमांजन छुरित भक्ति बिलोचने न, उनका जो दृष्टि कोई साधारण दृष्टि नहीं, कृष्ण प्रेम दृष्टि, वो दृष्टि को द्वारा जितने दूर तक उनका दृष्टि जाती है सारे अमंगल दूर हो जाता है। और जो कृष्ण प्रेम में नृत्य करते हैं, और नृत्य करते समय उनका चरण स्पर्श पा करके पृथ्वी अपने आप धन्य धन्य मानती है, अहो भाग्य आज एक वैष्णव का चरण का हमें स्पर्श प्राप्त हो रहा है। इसलिए वो राजकुमार ने कहा पहले मैंने वो गिरगिट था, लेकिन आपको दर्शन मात्र से मेरे साथ पास खत्म हो गया, उसको बाद में तो उन्नत जन्म मिली, फिर तोता बनकर के जन्म लिया मैंने, है पैरट बनकर के जन्म लिया, फिर जब आप वहां पर आए आपको दर्शन किया, दर्शन करते मैंने गैया के बछड़े बनकर के जन्म हुआ। इसलिए शास्त्र ने बताया मानव जन्म से पहले ये गैया जन्म गैया रूप में जीव जन्म लेता है। बोले क्यों? बोले गैया में 33 करोड़ देवताओं के निवास है, ये गैया रूप में, उसको बाद में फिर मानव शरीर मिलता है। आपको दर्शन मात्र से ही वो बछड़ा शरीर त्याग दिया, फिर मैं वही फिर राजकुमार बनकर के जन्म लिया, लेकिन जन्म समय तो जन्म लिया राजकुमार बनकर के, लेकिन मेरा मुंह गूंगा था, मुंह नहीं खोलता था, लेकिन जब आप केवल यहाँ पर आए, आपका जो केवल दर्शन कर लिया, बस मेरा गूंगा खत्म हो गया, फिर मुंह अपने आप मुंह मेरी खुल गई, आप समझ नहीं। बोले बाबा रे वैष्णव संघों का इतने महिमा सार जीवन परिवर्तन होकर के राजकुमार, बोले राजकुमार नहीं भगवत भक्ति। इसलिए महत कृपा बिना कौन कर्म भक्ति नहीं, कृष्ण भक्ति रुधुरे रहो और संसार नहीं खैर। इसलिए जब तक किसी महान पुरुष की साधु की कृपा नहीं हो है, इसलिए श्री रघुगण महाराज भरत महाराज रघुगण को कहते हैं रघुगणी न तपस्या, बोले तपस्या से भगवान नहीं मिलते हैं, न जाति उच्चे कोई कुल में जन्म लेने पर भी भगवत प्राप्त नहीं होता है, न इजया मतलब पूजा पाठ से नहीं होता है, न निर्वाप न गृहद्वार, अगर कोई घर संसार छोड़ दे क्या भगवान मिल जाएंगे, बोले नहीं। बोले नहीं वह छंदसा, बोले सारे वेद पढ़ ले क्या हो जाएगा, बोले नहीं।
बोले दिन रात सेवा पूजा करते हैं पानी की अग्नि की, क्या भगवान मिलेंगे? बोले नहीं। बोले भैया आप तो सारे नहीं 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 कर दिया, पर है क्या होगा? बोले बिना महत पदो रज विसको। बोले जब तक किसी महान संत पुरुष का चरण को आश्रय ग्रहण नहीं करते हैं, भैया जो कुछ कर दो कुछ होने वाले नहीं। यहाँ तक भी स्वयं कृष्ण उद्धव जी को कहते, बोले उद्धव जी अनुब्रजामि अहम नित्यम हुए एत अंग्रेणु भी। बोले साधु की इतने महिमा है, कृष्ण कहते मैं भी साधु को पीछे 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 चलता हूँ। बोले क्यों? बोले उनका चरण धूलि पाने के लिए। बोले क्यों साधु की चरण धूलि क्यों पाना चाहते हो? बोले भैया मैं है ना, मैं ऋणी बन गया, मैं अपवित्र हो गया। बोले आप अपवित्र हो गए? कहते ना नमो अपवित्र पवित्र वा सर्वावस्था गतो विवा जस मरेत पुंडरीकाख्यम सब आया भयंतर सूची। मतलब आपका नाम लेते ही बाहर भीतर दोनों से पवित्र हो जाते हैं जीव। आप कह रहे हो पुए एत अंग्रेणु भी, आप पवित्र होना चाहते हो वैष्णव का चरण धूल से। बोले हाँ। बोले क्यों? बोले वैष्णव से मैंने ऋणी ले ले करके मैं ना एकदम ऋणी मुक्त हो गया, क्योंकि भक्त लोग मेरी सेवा करते हैं, सेवा करते हैं मेरी। अगर मैं कभी प्रसन्न होकर के बोलता हूँ ना भैया मेरे से कुछ ले लो, इतने सेवा करता हूँ, वैष्णव क्या कहते हैं? बोले न धनम फिर न जनम न सुंदरी कविता व जगदीश कामये मम जन्मनि जन्मनीश्वरे भवता भक्ति अहितुकि। अगर मैं भक्तों को कुछ देना चाहता हूँ कहते भैया मेरे को धन जान पुत्र परिवार में किसी चीज की जरूरत नहीं, जन्म जन्मांतर में तुम्हारे चरण की सेवा है, चरण की भक्ति हमें मिले। अगर कोई मेरे सेवा करे करे करे, अगर मैं कुछ देना चाहता हूँ फिर बोले तुम्हारी सेवा दे दो, फिर क्या होगा? फिर मैं ऋणी बन गया, फिर ऋणी बन गया। इसलिए अभी सोचता हूँ भैया भक्त तो मेरे से कुछ भी लेना नहीं चाहते हैं, भैया और ऋणी से ऋणी कैसे बनूं? कहता अगर उनको पीछे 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 अगर चलता हूँ छुप छुप करके हैं, फिर उनका चरण धूलि जब मेरे सर पर पड़ता है मैं पवित्र हो जाता हूँ। मतलब भगवान कहते हैं भक्तों का चरण धूलि भक्तों का संग की इतने महिमा, कृष्ण स्वयं कहते हैं मैं भी भक्तों का चरण धूलि के लिए भी तरसता हूँ। मतलब वैष्णव का संग जो भक्तों का संग कितने दुर्लभ है। इसलिए समझो आज जब हम यहाँ पर श्री जगत मोहिनी दीदी है, जगत मोहिनी दीदी और मिलावर दीदी और इनके घर में आज जो वैष्णव लोग आए हैं और घर में जो हरि कीर्तन हरि कथा हो रही है, समझो ये बहुत बड़ी चीज है, ये बहुत बड़ी चीज है। साधारण भाग्य से ये चीज नहीं मिलती है, बहुत भाग्य से भक्तों का संग हरि कथा श्रवण करने को मिलता है। इसलिए आज हम लोगों का बड़ी भाग्यवान, ठीक है ना? इसलिए थोड़ा भगवान नाम की महिमा सुन लेते हैं। इसलिए भागवत में बताए बोले मधुरम मधुरम मेतर मंगल मंगल नाम सकल निगम बल्ली सत्फल चीत स्वरूप सक्री दपि परिगीतम श्रद्धया हलयावा भृगुवर नर मात्र तार एत कृष्ण नाम। कहते जो भगवान का जो नाम है कहते मधुरम मधुरम में तत्, भगवान का नाम मीठे से भी परम मीठे है, इससे ज्यादा मीठा दुनिया में कुछ नहीं, सबसे अगर ज्यादा मीठा भगवान की नाम। बोले मधुरम मधुरम मंगलम मंगला नाम, बोले जगत में जितने मंगल हो सकता है अगर कोई परम मंगल हो तो क्या है? बोले भगवान का नाम। बोले सकृत अपि, सकृत मतलब एक बार श्रद्धा हो और हेला भी हो, अगर किसी तरह से प्रभु का नाम निकल जाए प्राणी मात्र को ही उद्धार कर लेता है। इसलिए एक सुंदर हम कथा सुनेंगे महाप्रभु भक्तों का कथा। बोले एक समय एक सुबुद्धि राय नामक एक व्यक्ति थे, वो एक समय नवाब का उसी समय में हाँ नवाब का बहुत बड़े पोस्ट मेरा मंत्री पद में वो पहले था।
और उसकी अधीन में एक मुसलमान काम करता था। एक समय वो मुसलमान ने कुछ पैसा उसने चोरी किया, हेर फेर किया तो वो सुबुधराज बड़े पोस्ट में था, वो था हिंदू और हिंदुओं का जो हृदय है वो थोड़ी सी कोमल होता है। उन्होंने अपराध किया लेकिन उन्होंने उसको मृत्यु दंड देने का अपराध किया था, लेकिन उसका हृदय था कोमल, हृदय बड़े सरल था, कोई बात नहीं अपराध किया। उन्होंने जो कोड़े होता है ना चाबुक है, उसने कोड़े से केवल उनको पीठ में एक बार मारे, केवल मार करके बोले छोड़ दिया, बोले भविष्य में कभी ऐसी चोरी नहीं करना क्योंकि इसका जो राज दंड तुमको मृत्यु था, लेकिन तुमको मैंने मृत्यु दंड नहीं दिया, केवल कोड़े से मार करके छोड़ दिया, अब बाद में कोई चोरी नहीं करना। उन्होंने माफी मांग करके चले गए, बोले आप बड़े दयाल हो, अगर और भी होता है ना मेरे को सीधा फांसी पर झुला देता, इसलिए चले गए। लेकिन भाग्य का हेर फेर है, भाग्य का हेर फेर में एक बार क्या हुआ, वो जो मुसलमान उनके अधीन में काम करता था एक दिन वो आ गया उसको पद में बड़ा पोस्ट में, और उसने आ गया नीचे पोस्ट में। जो नीचे पोस्ट में आए एक दिन वो मुसलमान बन गया, कभी राजा बन गया। राजा बन गया तो अभी उसकी शादी हुई तो उसको बेगम आई, बेगम समझते उसको जब रानी, जब बेगम आई एक दिन वो उसको पेट भर तेल लगा रही थी, तेल लगाते लगाते देखा उसको पीठ पे एक बहुत बड़ा दाग है। बोले भैया ये पीठ में ये दाग कैसे आ गया, तो उन्होंने सारी कथा सुनाई, ऐसे एक बार मैंने ये पैसा बहुत चोरी की, लेकिन ये सुबुधराय उस समय राजपद में था, लेकिन चूंकि वो दयालु है, हिंदू दयाल था, इसलिए मेरे को मृत्यु दंड दे सकता था, लेकिन मेरे को मृत्यु दंड नहीं दिया, उसने केवल चाबुक से केवल पीठ को और मार कर मेरे को छोड़ दिया, बड़े दयाल हुए मेरे को प्राण दान दिया। उसको पत्नी ने कहा देखो उस समय में वो था राजा, लेकिन आप हो गए राजा, हो गया तुम्हारे अधीन में प्रजा, अतः उसको अभी आप राजा है ना, आप उसको अभी मृत्यु दंड दे। बोले नहीं ऐसे नहीं कर सकता, क्योंकि वो मेरे को मृत्यु दंड दे सकता था लेकिन उसने नहीं दिया, मेरे को तुमने छोड़ दिया चाबुक से मार करके, इसलिए मैं उसको नहीं दे सकता हूं। आप देखना पत्नियां अगर पति को बोले ना, एक होता है स्त्री हट जानते हो, अगर पत्नियां अगर पति को पास में हट कर दिया, ऐसे साड़ी चाहिए हमें हैं, ऐसे साड़ी और हमको ये चीज चाहिए, जब तक अपना पति से ये चीज नहीं निकाल लेते हैं ना, तब तक मुंह सीधा करके बात नहीं करेंगे, मुंह घुमा करके बात करेंगे, रोटी फेंक करके देगी अल्लाह में अगर नहीं सुनेंगे तो बोले मैं जहर खा लूंगी। कहती है स्त्री हट है, इसलिए वो बेगम पीछे बढ़ गई, पीछे पड़कर बोली नहीं तो मैं जहर पीती खा लूंगी अगर दंड नहीं दे। बोले भैया तुम्हारी बात तो सुनना पड़ेगा, इसलिए बोले देखो हम उसको उसका जाति ले लेते हैं, हाँ बोले कुछ ना कुछ करो, तो उन्हें उनकी जाति गई से ले, एक मुसलमान धर्म में एक होता है बदना, एक पात्र होता है, होगा उसी गैया मांस का कुछ चीज होगी बदना, अगर उससे पानी पिला दो ना, उससे पानी पिला दो फिर तो उसको जाति नष्ट हो जाती, उन्होंने पानी पिला दिए तो उसकी जाति नष्ट हो गया, तो उसने मंदिर में गया, मेरे को फिर मुसलमान से हिंदू कैसे बनेंगे। लेकिन उसी समय में जो नियम था ना, बड़े कठोर नियम था, बड़े कड़क नियम था, किसने कहा देखो मुक्ति हो सकती है जो घी को गर्म करो, जब घी उबलता हुआ घी गर्म हो जाएगा सीधा उसको पी लो, अगर उबलता हुआ घी को पियोगे तो क्या होगा, प्राण समाप्त, हाँ प्राण तुम्हारे समाप्त। उसने कहा भैया ये तो मृत्यु दंड है, और एक ब्राह्मण के पास में गया, हाँ एक उधार भरने का उपाय है, बोले बताओ क्या करना पड़ेगा, बोले जो कंडा होता है ना कावटर, कंडा को क्या बोलते हैं, कंडे समझते भी नहीं, हाँ गोबर की जो सूखने पर जो हो जाता है उसको क्या बोलते हो, अब समझ रहे ना कंडा, हाँ कंडे से बोले तुम उसको अंदर में बैठ जाओ और चार तरफ में कंडा से जा दो,
कंडे में आग लगा दो, मतलब जलते हुए आग में प्राण को दे दो। मतलब ऐसे ऐसे उन्होंने दंड बताए, तुम अगर जाति पाना चाहते हो मतलब इसी जीवन में नहीं तुम प्राण त्याग करना पड़ेगा। उन्होंने देखा भैया बड़ा कठोर दंड, अभी क्या किया जाए, अभी क्या किया जाए। तब भ्रमण करते करते उन्होंने सुना श्री चैतन्य महाप्रभु का नाम कोई एक व्यक्ति है, बड़े दयालु है, कलयुग में उनको भगवत अवतार कहते हैं, श्री चैतन्य महाप्रभु नाम का कोई एक महापुरुष है बड़े दयालु। उन्हें भ्रमण करते करते श्री चैतन्य महाप्रभु के पास में पहुंचे और उन्हें सारे दुख की बात बताई। तब महाप्रभु ने कहा भैया तुम्हें कुछ भी करने का जरूरत नहीं, कोई प्रायश्चित करने का जरूरत नहीं, केवल हरे कृष्ण कृष्ण जोर से बोला हरे हरे राम हरे राम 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 हरे हरे बोले हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे जोर से बोले हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। केवल भगवत नाम उच्चारण करो क्योंकि स्वयं भगवान खुद कहते हैं सक्री दपी परिगितम श्रद्धा नहीं तो हिला पूर्वक। अगर एक बार भी कोई प्रभु का नाम को ग्रहण कर लेता है अशेष अगहरम विदु, एक जन्म नहीं करोड़ों करोड़ों जन्म का जो पाप है वो समूल ध्वंस हो जाता है, समूले नष्ट हो जाती प्रभु का नाम को द्वारा है। इसलिए भागवत में बताए ना बोले अहो बत सपोच अतो गरियान जत जिहाग्र वर्तते नाम तुभ्यम। अहो बत सपोच, अहो मतलब होता है कोई आश्चर्य चीज जब देखते है ना बोले भैया क्या आश्चर्य है, कहते ना भैया क्या आश्चर्य है, बोले क्या, बोले अहो है सपोच मतलब कहते जो कुत्ते को मांस जो खाने वाले चंडाल, कहते वो व्यक्ति चंडाल क्यों नहीं हो अगर वो प्रभु का नाम उच्चारण करता है। बोले कैसे, बोले जिह्वा ग्रे, बोले संपूर्ण जिह्वा में नहीं जिह्वा की अग्र देश में अगर ये कृष्ण नाम को ग्रहण करता है, कहे तो पूर्व जन्म में समझो सारे तपस्या कर चुका है, सारे दान कर चुका है, सारे यज्ञ कर चुका है, सारे तीर्थ पर्यटन कर चुका है। इसलिए जब श्री रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी महाप्रभु के पास में आए, वो भी मुसलमान के अधीन में काम करते थे, हैं श्रेष्ठ ब्राह्मण कुल में थे, जब महाप्रभु के पास में आए बोले प्रभु हम नीच जाति नीच कर्म, हम नीच जाति में जन्म हुए नीच कर्म किया, प्रभु हमारी कल्याण कैसे होगा, हमारी उद्धार कैसे होगा। महाप्रभु क्या बोले, बोले नहीं क्षण क्षण कर तुम्हें सर्व तीर्थ स्नान, हर क्षण क्षण में सारे तीर्थ में नहा रहे हो, हर क्षण क्षण में तुम दान कर रहे हो, हर क्षण क्षण में तुम यज्ञ कर रहे हो और हर क्षण क्षण में तुम तपस्या कर रहे हो। क्यों, बोले तुम्हारी जीवा में ये हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे, तुम्हारी जीवा से प्रभु का नाम उच्चारण हो रहे। इसलिए श्री चैतन्य महाश्री हमारे श्री रूप गोस्वामी कहते हैं, मैंने पहले सुनाया ना बोले श्री रूप गोस्वामी कहते हैं जब इसी जगत में कोई व्यक्ति भगवान नाम लेने का प्रारंभ कर दिया, इसी जगत में कोई व्यक्ति अगर प्रभु का नाम लेना ही शुरू कर दिया तो उसको एक साथ में तीन काम होना शुरू हो जाता है। कितना काम, तीन। बोले वो क्या है, बोले जब महाराज चित्रगुप्त को बुलाते हैं, बोले चित्रगुप्त कौन है, बोले गुप्त रूप में हमारे साथ जो फटो ले रहा है, हम क्या कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, हैं उनको पास में सारे हिसाब किताब रहता है, हैं सारे हिसाब किताब रहता है। इसलिए जब महाराज चित्रगुप्त बोले इधर आ जा, बोले क्या बात है, बोले रजिस्टर ला, और रजिस्टर लाते हैं, बोले क्या करना, बोले ये व्यक्ति का नाम को काट दो यहाँ से,
मतलब ये कभी जमपुरी में नहीं आएगा, बोले क्यों, कारण क्या, बोले कृष्ण नाम करना शुरू कर दिया, क्या तो उसने कृष्ण नाम करना उसने शुरू कर दिया, इसलिए इसको नाम को पहले काट दो। दूसरा काम क्या होता, बोले राधा रानी अपना सखी को बुलाती है गोलोक वृंदावन, ये तो हो गया नरक, ये नरक कभी कभी जाएगा नहीं। दूसरा काम किया, राधा रानी अपना सखी को बुलाती, बोले रजिस्टर ला, बोले क्या करना, बोले रजिस्टर के सब नाम को नीचे, सबके नीचे इसका नाम को लिख दो, उसका नाम को लिख दो। बोले क्यों, अभी वो कृष्ण नाम कर रहा है वो सीधा गोलोक वृंदावन आएगा। बोले तीसरा काम किया, बोले ब्रह्मलोक में ब्रह्मा जी आरती की थाला से जाना शुरू कर देते, आरती की थाला से जाते हैं। बोले क्यों, बोले जब वो भूर भुव मोह जन तप सत्य लोक पार करते हुए जाएगा उसको मैं आरती उतारूंगा, उसको मैं आरती उतारूंगा। बोले क्यों, बोले कृष्ण नाम करना प्रारंभ कर दिया, कृष्ण नाम करना प्रारंभ कर दिया। इसलिए भैया आप लोग जो हरि नाम कर रहे हो, कीर्तन कर रहे हो ना, आप लोग साधारण मत समझो, हैं कोटि सुभि महामुने सुदुर्लभ प्रसाद आत्मा, करोड़ों करोड़ों हैं कहते जीवन में जो बड़े सौभाग्यवान व्यक्ति, वही व्यक्ति ही ये कृष्ण नाम को, वही व्यक्ति ग्रहण कर सकता है, सभी कृष्ण नाम को ग्रहण नहीं कर सकते हैं। इतने कृष्ण नाम की महिमा, इसलिए श्री चैतन्य महाप्रभु बोले तुम्हें कुछ भी करने का जरूरत नहीं, केवल भगवत नाम जप करो। और क्या करो, महाप्रभु बोले दो काम करने के लिए, बोले वैष्णव सेवन नाम संकीर्तन, दुई कर शीघ्र भावे श्री कृष्ण चरण। महाप्रभु बोले देखो और एक काम करना, बोले क्या, बोले एक मंदिर है, अब लोग जन्मभूमि गए ना कृष्ण का जन्म स्थान, उसको पीछे आदि केशव जी की मंदिर है, बोले तुम यहीं पर रहो, यहीं पर बैठ करके बंगाल से जब साधु लोग आएंगे, अब वो लोग स्नान करने से पहले तेल लगाते, बगैर तेल लगा करके नहाते नहीं, शरीर से तेल लगाते, और क्या खाते हैं ब्रज में, तो रोटी खाते हैं, लेकिन जो बंगाली भक्त चावल खाते हैं, बंगाली भक्त चावल खाते हैं, सूरीनाम का व्यक्ति भी चावल खाते हैं, बोले वो चावल खाते हैं, उनको रोटी पसंद नहीं। इसलिए एक काम करना, इसी मंदिर में लोग दर्शन करने आएंगे, यहीं पर बैठे रहो, और जो दर्शन करने आएंगे सबका सबका चरण धुल लेना, है सबका चरण धुल लेना। वहां पर जो प्रणामी पैसा आएगा वो पैसा से तुम क्या करना, वो बंगाल से जो भक्त लोग आएंगे उनको सेवा करते रहो, क्योंकि जब तक हम वैष्णव का सेवा नहीं करते हैं ना, तब तक हमारी सुकृति नहीं बनती है, और जब तक हमारी सुकृति नहीं बनेगी तब तक भजन में रुचि नहीं होती। इसलिए नियम है, हम जो पैसा कमाते हैं खुद कमाओ और सारे पैसा खुद खा लो, तुम्हारे कल्याण क्या हुआ। इसलिए नियम है एक चौथाई जो पैसा है, जब ये वैष्णव की सेवा में भगवान की सेवा में लगता है फिर उसमें सुकृति होती है, और सुकृति फिर तुम्हें भजन में धीरे धीरे मदद करेगा। जब तुम्हें सुकृति नहीं होगी तब तक भैया भजन में हमारी उन्नति नहीं होगा। इसलिए नियम है हम जो पैसा कमाते हैं कुछ ना कुछ उसी पैसा से गुरु वैष्णव भगवान की कुछ पैसा सेवा में लगनी चाहिए, सेवा से ही हमारी कल्याण होता है। इसलिए तुम उनकी सेवा करते रहना, क्योंकि वैष्णव का हृदय में भगवान का निवास है, वास। बोले वैष्णव सेवक नाम संकीर्तन, दुई कर शीघ्र पावे श्री कृष्ण चरण, ये दो काम करोगे तो जल्दी जल्दी तुम्हारे सारे अपराध से मुक्त हो जाओगे और तुम शुद्ध निर्मल हो जाओगे। देखो हरिनाम करने का कितने महत्व, महाप्रभु ने कितने सरल उपाय उन्होंने दिया है, हरिनाम करने का कितने सरल उपाय महाप्रभु ने बताया, दूसरे स्टोरी सुन लो। इसलिए कहते एक समय अयोध्या में, मतलब एक समय अयोध्या में जब राम रावण में युद्ध हो रहा था, अभी जितने बंदर सैन्य है ना, है जब युद्ध हो रहा था बंदर सैन्य क्या करते थे, गदा और लेकर के जय श्री राम बोल करके जब कोई काम करते ना भगवान की नाम को लेकर काम, जय श्री राम डसम मार देते भैया,
अभी राखे समय टहलका मच गया। बोले भैया ये तो बंदर लोग सोच रहे, हम तो सोच रहे तो बंदर है, ये तो बड़ा ताकत है, हैं ये तो राम का नाम लेकर डिसम कर देते मार डालते हैं, हैं। बोले भैया क्या किया जाए? बोले एक काम किया जाए, हैं, एक काम किया जाए, उनका अस्त्र से उनको ही मार दिया जाए, उनके अस्त्र से उनको मार दिया। बोले क्या करो? बोले तभी वो मारते हैं जब हमारा शरीर में प्रभु का नाम नहीं लिखा हुआ। एक काम करो, सबके सब एक राक्षस था, उसने पूरा शरीर में श्री राम श्री राम श्री राम पूरा शरीर में प्रभु राम का नाम लिख करके पहुंच गया युद्ध भूमि में। जो युद्ध भूमि में पहुंच गया, राक्षस लोग तो जय श्री राम बोलकर मारते थे, उन्हें जब जब श्री राम बोलकर गदा को तलवार उठाए, देखा उसका पूरा शरीर में राम का नाम लिखा हुआ। इसलिए कहते हैं ना, हरि से बड़ा हरि का नाम, प्रभु से बड़ा प्रभु का नाम, हरि से बड़ा हरि का नाम, प्रभु से बड़ा प्रभु का नाम, अंत में निकला यह परिणाम, अंत में निकला यह परिणाम, हरि से बड़ा हरि का नाम, प्रभु से प्रभु इसी बहाना बना करके सारे सैनिक को ध्वंस कर रहा है, मार रहा है। इतने में भगवान राम आ गए। जब राम आ गए, उन्होंने धनुष उठाया मारने के लिए, लेकिन देखा उसका पूरा शरीर में राम ही राम है, हाँ राम ही राम उसका शरीर में। प्रभु तो बड़ी चिंता में पड़ गए, बोले भैया धनुष मार तो किसको पर में, क्योंकि हरि से बड़ा हरि का नाम है, है? हरि का। तो इतने में भैया क्या किया जाए? फिर उन्होंने श्री विभीषण के पास में गए, क्योंकि जो विभीषण को सारे सेना की अध्यक्षता ये विभीषण कर रहे थे। अभी उन्होंने विभीषण के पास में गए, बोले विभीषण अभी तुम ही बताओ अभी क्या किया जाए। बोले प्रभु एक काम कर सकते हो, उसका पूरा शरीर में तो आपका नाम है, लेकिन केवल दो जगह में उसका आपका नाम नहीं। बोले कहाँ? बोले एक उसका मुंह में नहीं और उसका एक हृदय में नहीं। उसकी हृदय में नहीं, वो तो केवल कपटता पूर्वक उसने राम आपका नाम लिखा है, वो कपट से नाम लिखा है, इसलिए उसका हृदय में आपका नाम नहीं, और जो जीवा में है उसके जीवा में मुंह में आपका नाम नहीं लिखा हुआ, इसलिए आप दो जगह पर बाण मार कर उसको मार सकते हो। बोले भैया बढ़िया बात होता है। इतने में आए प्रभु राम और उठाया धनुष
और धनुष उठा करके उसको मुंह में तो प्रभु का नाम नहीं था, मारा एक बाण, मारा तो वही पर राम नाम सत्य हो गया है, राम नाम सत्य हो गया। इसलिए जो भगवान का जो नाम है वो साधारण वस्तु नहीं, ठाकुर जी का नाम। इसलिए हमें क्या करनी चाहिए, भगवत नाम को हमें जप करनी चाहिए। लेकिन भगवत नाम जप करने के लिए श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर ने पांच उन्होंने तरीका बताया। अगर प्रभु का नाम जप करना तो हम पांच दरवाजा उसकी है, अगर वो बगैर दरवाजा के अगर पांच दरवाजा को छोड़ करके अगर नियम हरिनाम करोगे ना फिर तो हरिनाम फल देने वाले नहीं। इसलिए हमें ये पांच नियम का पालन करते हुए फिर तो हरिनाम करनी चाहिए। इसलिए पांच नियम किया हम उसको कल सुनेंगे वो पांच दरवाजा क्या है, हाँ वो पांच क्या नियम पालन करते हुए सुने फिर तो हरिनाम हमें क्या करेगा, कृष्ण प्रेम प्रदान करेगा हमें, भगवान का नाम हमें भगवत प्राप्ति सीधा प्रभु के पास में पहुंचा देगा। अगर वो पांच नियम को, पांच नियम श्री माधुर्य में श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर की बात कहते हैं, कल यज्ञ के बाद में कथा सुनो, कल देखो उनके घर में यज्ञ है माता जी की, कहाँ गए श्यामा प्रिया दीदी और श्री और एक प्रेमवती, इनके घर में कितने बजे यज्ञ है, 11 o'clock हाँ इनके घर में यज्ञ है कल। लेकिन वो जो यज्ञ है ना साधारण लोग जो यज्ञ करते वो यज्ञ नहीं है, हमारे जो यज्ञ है ये वैष्णव होम है। ये जो वैष्णव होम में सारे भागवत में जितने वैष्णव का नाम दी गई उनका नाम को बोल बोल कर वो आहुति देते हैं, वो जो यज्ञ साधारण यज्ञ नहीं जिसको द्वारा हमारी भक्ति बढ़ती है। और उसमें और एक श्री नरसिंह भगवान की कहते श्री नरसिंह भगवान के मंत्र से भी हम यज्ञ करते हैं। जैसे नरसिंह भगवान प्रहलाद के ऊपर में जितने विपत्ति आई श्री नरसिंह देव सारे विपत्तियों को उन्होंने उधार दिया। वो यज्ञ करने से घर का जितने तुम्हारी दुख कष्ट घर का जितने आपत्ति विपत्ति घर में जितने तुम्हारी उल्टा सुता ग्रह ग्रह है कहते वो यज्ञ करने से घर का सारे अमंगल दूर हो जाता है। वो यज्ञ कल हम करेंगे। इसलिए आप लोग भी एक एक काम कर सकते हो, जैसे उसमें आहुति देने के लिए अगर थोड़ी थोड़ी घी हो ना थोड़ी थोड़ी अपना घर से थोड़ी थोड़ी घी ले आना है, क्योंकि जब आहुति देंगे अगर आप लोग उसमें आहुति देगा आपका भी जीवन में जो घर में उल्टा पुल्टा दुख कष्ट है वो करने से सारे दुख कष्ट दूर हो जाती है। इसलिए आप लोग अपना घर से थोड़ी थोड़ी घी लेकर के आ जाना, ठीक है, घी ला कर आना और आहुति में घी को डालना। अगर और ये काम अगर कर सकते हो जैसे हवन सामग्री है, हवन सामग्री अगर ला सकते हो अच्छी बात है, है? अगर वो नहीं हो अगर थोड़ा घी भी ला सकते हो अच्छी बात है, आप लोग अपना हाथों से यज्ञ में आहुति आप दे सकते हो, ठीक है। इसलिए कल 11 बजे यज्ञ है, फिर यज्ञ के बाद में फिर दूसरी यज्ञ हरी कथा यज्ञ। इसलिए एक यज्ञ तो साधारण यज्ञ करेंगे और कलयुग में जो यज्ञ किया बोले यज्ञ ही संकीर्तन प्राय ही जयंती ही सुमेधस। इसलिए एकादश स्कंध में नेमी नव जोगेंद्र संवाद में श्री नारद ऋषि है श्री नव जोगेंद्र कह रहे हैं कलयुग में जो सबसे बड़ा यज्ञ है ये हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम जोर से लाउड बोले एक तो यज्ञ है और एक कीर्तन रूपी यज्ञ हरिकथा रूपी यज्ञ दो यज्ञ। और कुंडों को कौन सजाता है आप जानते हो, यू नो आप पता है यज्ञ कैसे करते हैं, हाँ आप कल ना जल्दी उनके घर में चले जाना, जब मैं आने से पहले सारे यज्ञ कुंडों को ना आप सब रेडी करके रख लेना, ठीक है, और मैं आ करके वास्तु मंत्र पढ़ करके
हम फिर इस बात बात रहे हरे कृष्णा हाँ क्या क्या बोल रहे हाँ ठीक है हरे कृष्णा हाँ अरे जग जगत मोहिनी क्या है जगत मोहिनी नीलांबरी जगत मोहिनी दी ओ जगत मोहिनी कहाँ है इधर आ जा आ इधर आ जा आप तो पूरा सफेद का बड़ा बहन जी माता जी फॉल अपनी माला कहाँ है तुम्हारी गला की माला कहाँ है ले इधर शशि दीदी शशिनाथ ए ए इनको पहन इधर इधर ले आ राशन दिया उसको पहना दे अरे जगत मोहिनी दीदी की लो ना क्या हो गया बैठ ना उधर कहाँ जा रहे हो इधर तुम खुद गिर नहीं जा हाँ ए ए एक फटा ले लेते हैं बस नीलांबरी दीदी की बस जगत मोहिनी दीदी की हाँ एक फोटो ले लो प्रभु जी आप खड़े हो जाओ यहाँ पे खड़े हो जाओ सब उधर घूम कर बैठ जाओ इधर हो इधर आ जाओ